लोग कहते हैं कि अमेरिका सबसे ताकतवर देश है। यह नेटो के सबसे शक्तिशाली सदस्यों में से एक है। हालांकि कई लोगों का कहना है कि अमेरिका पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं किया जा सकता है। उनका यह भी कहना है कि अमेरिका के साथ कभी भी पार्टनरशिप नहीं की जा सकती है। अब जानते हैं कि प्रत्येक कक्षा में एक मॉनिटर होता है जो विद्यार्थियों की देखरेख करता है और शिक्षकों को गृह कार्य के बारे में सूचित करता है। मॉनिटर किसी भी कार्य को करने का आदेश देता है। एक नेता के विपरीत जो शामिल होता है और समस्याओं को हल करता है, एक मॉनिटर केवल आदेश देता है। अमेरिका एक क्लास मॉनिटर की तरह है जो लोगों को आदेश देता है, दूसरों को बताता है कि वे क्या कर सकते हैं या क्या नहीं। उनका कहना है कि दूसरे देशों को क्या करना चाहिए इस पर अमेरिका हमेशा नियंत्रण रखता है, लेकिन मदद के लिए कभी आगे नहीं आता। अमेरिका हमेशा से ही ऐसा स्वार्थी रहा है, इसलिए लोग उन पर भरोसा नहीं कर पाते। तो लोग ऐसा क्यों कह रहे हैं? यह कहानी पोलैंड से जुड़ी है। मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। रूस वर्तमान में अपने विविध सैन्य शस्त्रागार के साथ यूक्रेन पर युद्ध छेड़ रहा है। यूक्रेन पर अपनी रक्षा के लिए अत्यधिक दबाव है। पोलैंड ने यूक्रेन का समर्थन करने और देश को बचाने का फैसला किया है। पोलैंड यूक्रेन की रक्षा के लिए अपने 28 मिग-29 लड़ाकू विमानों का पूरा बेड़ा उनको देने को तैयार है। ये सभी फाइटर जेट्स को जर्मनी में अमेरिका के रैमस्टीन एयर बेस पर भेजकर किया जाता। वहां से रूस के खिलाफ युद्ध लड़ने के लिए जेट विमानों को यूक्रेन भेजा जाता। आप सब सोच रहे होंगे कि पोलैंड अमेरिका से क्यों गुजर रहा है, वे जेट विमानों को सीधे यूक्रेन क्यों नहीं दे सकता? तो पोलैंड नेटो का सदस्य है, अमेरिका भी नेटो का सदस्य है। पोलैंड ने सोचा कि जर्मनी में रैमस्टीन हवाई अड्डे के माध्यम से जेट भेजना मददगार होगा अगर रूस ने उन पर हमला किया, क्योंकि तब नेटो पोलैंड का समर्थन करेगा। पोलैंड ने योजना को आगे बढ़ाया और अमेरिका और नेटो को एक प्रस्ताव भेजा। अमेरिका ने प्रस्ताव को खारिज कर दिया। ऐसा इसलिए है क्योंकि अमेरिका रूस के साथ युद्ध में नहीं जाना चाहता। रामस्टीन हवाई अड्डे के माध्यम से जेट भेजना रूस को लगेगा कि अमेरिका और नेटो युद्ध में यूक्रेन का समर्थन कर रहे हैं। यह मामलों को बढ़ाएगा और विश्व युद्ध 3 की ओर ले जाएगा। अमेरिका ऐसा नहीं चाहता है, नेटो भी ऐसा नहीं चाहता। याद है, जब कोई नेटो सदस्यों पर हमला करेगा तो संगठन जवाबी कार्रवाई करेगा। जब किसी सदस्य पर हमला होता है तभी नेटो हमला करता है, अन्यथा नेटो इसमें शामिल नहीं होता। इसलिए नेटो और अमेरिका ने कहा कि यह संभव नहीं है। नेटो और अमेरिका के इनकार ने पोलैंड को यूक्रेन के समर्थन करने के तरीके पर संकट में डाल दिया। पोलैंड स्वीकार करने के अलावा कुछ नहीं कर सकता था। क्या थी अमेरिका और नेटो के इनकार की वजह? अमेरिका ने कहा कि वे रूस यूक्रेन युद्ध के पक्षकार नहीं है। नेटो ने कहा कि यूक्रेन सदस्य देश नहीं है, तो नेटो भी युद्ध का पक्षकार नहीं है। रैमस्टीन से यूक्रेन में पोलैंड के जेट भेजने से रूस इसे अमेरिका और नेटो के युद्ध में हस्तक्षेप के रूप में देखेगा, क्योंकि वे ऐसा नहीं चाहते हैं। इसलिए दोनों ने रूस यूक्रेन युद्ध से खुद को दूर कर लिया है। पोलैंड सहमत हो गया, लेकिन अमेरिका ने कहा कि अगर पोलैंड
यूक्रेन को सीधे प्लेन देना चाहता है तो उसे कोई दिक्कत नहीं है। अमेरिका और नेटो इससे बाहर रहेंगे। तभी लोगों ने कहा कि पोलैंड को अपने जेट भेजने और यूक्रेन को बचाने के इस अवसर का लाभ उठाना चाहिए। लोगों ने पोलैंड से कहा कि अमेरिका और नेटो को भूल जाओ, उन्हें यूक्रेन की मदद करनी चाहिए। लेकिन पोलैंड हिचकिचा रहा था। उनकी हिचकिचाहट का कारण बहुत स्पष्ट हो गया। मैं आपको बताता हूँ। पोलैंड के प्रधानमंत्री ने कहा, हम यूक्रेन का पूरा समर्थन करते हैं। हाँ, लेकिन पोलैंड नेटो का सदस्य है। रैमस्टीन से एक अमेरिकन बेस है। नेटो में कोई भी विमान यूक्रेन भेजने के लिए तैयार नहीं हुआ। हालांकि अगर जेट को सीधे यूक्रेन भेजा जाता है और अगर रूस ने पोलैंड पर हमला किया तो अमेरिका और नेटो हमारा समर्थन नहीं करेंगे। क्योंकि हमने ऐसे अपने हिसाब से काम किया था, तो हम क्या करें। हमें बहुत खेद है। यूक्रेन इस खबर से परेशान हो गया है। यहाँ तक कि स्लोवाकिया भी मदद करना चाहता है, लेकिन वे नहीं कर सकते क्योंकि वे नेटो के सदस्य हैं। एक सदस्य राष्ट्र पर हमला होने पर स्लोवाकिया को हमला करने के लिए नेटो के शासन का पालन करना पड़ेगा। यूक्रेन एक बड़ी दुविधा में है क्योंकि स्लोवाकिया और पोलैंड दोनों रूसी युद्ध के बीच मदद भेजने से पीछे हट गए। अमेरिका यह अच्छी तरह से जानता है कि यूक्रेन युद्ध जीत जाएगा अगर वे अपनी सेना भेजेंगे। लेकिन अमेरिका मदद नहीं करेगा क्योंकि अमेरिका रूस के साथ तीसरा विश्व युद्ध शुरू नहीं करना चाहता है। यूक्रेन बहुत चिंतित है और उसके राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की ने मदद मांगी है, अन्यथा यूक्रेन निश्चित रूप से युद्ध हार जाएगा।